أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم وآله وأصحابه وذرياته وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. مشاهدين وناظرين كرام، الله رب العالمين کے فضل و کرم، اس کے احسان اور اللہ رب العالمین کی توفیق کے بعد آپ سب کی دعائیں. سمر کیمپ ہمارا جامعہ محمدیہ منصورہ بنگلور کے تحت الحمدللہ آج ہی اختتام پذیر ہوا. میں نے تفسیر کی ذمہ داری لی ہوئی تھی اور جو چھوٹی موٹی محنت ہوئی اللہ رب العالمین مجھ سے اور آپ سب سے، مشاہدین و ناظرین اور اسی طرح معاونین سے اللہ قبول و منظور فرمائے. میرے دل میں یہ بات آئی کہ عوام الناس کو اگر اس کا فائدہ ہو رہا ہے تو 20 منٹ میں یہ کوشش کروں گا آپ سے انشاءاللہ تعالی ہر دن مخاطب ہونے کی. جمعہ کے دن اور ہفتہ کے دن 2 دن چھٹی رہا کرے گی اور بقیہ ایام میں انشاءاللہ تعالی 20 منٹ کی ریکارڈنگ آپ کو بإذن اللہ تعالیٰ قرآن پاک کی تفسیر و ترجمے سے انشاءاللہ تعالیٰ ملتی رہے گی. اللہ تعالیٰ مجھے حق اور ثواب کہنے کی اور آپ سب کو سننے کی اور پھر ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اس تفسیر کے لیے میں نے یہ مناسب سمجھا ہے کہ قرآن پاک کو شروع سے لے کر آخر تک بالترتیب بإذن اللہ تعالیٰ آپ سے میں مخاطب رہوں گا انشاءاللہ تعالیٰ. سورہ فاتحہ کی تفسیر اس سے پہلے آپ سماعت کر چکے ہیں، اختصار کے طور پہ میں یہ کہہ دینا چاہتا ہوں کہ سورہ فاتحہ اللہ رب العالمین احکم الحاکمین کا نبی علیہ السلام کو دیا ہوا ایک عظیم تحفہ ہے اور سورہ فاتحہ قرآن پاک کی افتتاح کی سب سے پہلی سورت ہے. اس سورت کے اندر رب العزت احکم الحاکمین نے اپنی توحید ربوبیت، توحید اسماء و صفات اور توحید الوہیت کو اللہ رب العالمین احکم الحاکمین نے ہم سب پر واجب ٹھہرایا ہے اور اللہ کو پہچاننے کے لیے توحید کی قسموں کو جاننا بے حد ضروری ہے. اس کے بعد کوئی بھی کام دنیا کے اندر، کوئی بھی شخص، چھوٹا اور بڑا، طاقتور اور اسی طرح سے کمزور، مالدار اور غریب نہیں کر سکتا جب تک اللہ تعالیٰ کی توفیق نہ ہو. ہم کوئی بھی خیر کا کام، کوئی بھی بھلائی کا کام، کوئی بھی اللہ رب العالمین کو خوش کرنے والا کام نہیں کر سکتے جب تک کہ اس کی مدد شامل حال نہ ہو. اسی لیے ہم کہتے ہیں ایاک نستعین، اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ دعا سکھائی. رب العزت احکم الحاکمین نے حدیث قدسی کے اندر فرمایا، حدیث قدسی اس حدیث کو کہتے ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے بیان کریں، روایت کریں، لیکن وہ قرآن نہ ہو بلکہ حدیث میں ہو. وہ کلام، وہ حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو بیان کی جا رہی ہو کتب احادیث کے اندر ہو، قرآن پاک کے اندر نہ ہو، اسی کو حدیث قدسی کہا جاتا ہے. اور احادیث کے اندر سب سے بڑا معیار اور اعلیٰ معیار اور بڑی قسم جو ہے وہ حدیث قدسی کو حاصل ہوتی ہے. میں نے بتایا تھا کہ سورہ فاتحہ کو اللہ رب العالمین نے فرمایا قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی، یہ سورہ فاتحہ کو میں نے اپنے اور بندے کے درمیان بانٹ لیا ہے. شروع میں بندہ اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتا ہے اور جب وہ ایاک نستعین کہتا ہے تو اللہ فرماتے ہیں ولی عبدی ما سأل، میں اپنے بندے کو وہ دوں گا جس کا وہ سوال کر رہا ہے. اور بندہ سوال کرتا ہے اس چیز کا، الہی میں تجھ سے سب سے پہلے توفیق مانگتا ہوں. اور میں نے یہاں نقطہ بیان کیا تھا کہ عبادت میں استعانت شامل ہے، یعنی کہ اللہ سے مدد مانگنا یہ عبادت کا حصہ ہے، لیکن مستقل استعانت کا یعنی اللہ سے مدد طلب کرنے کا خصوصی اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا اور ہمیں سکھایا کہ بندہ یہاں سے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ سے توفیق مانگے عبادت کرنے کی، توفیق مانگے خیر کے کاموں کی، توفیق مانگے اللہ رب العالمین سے ہر اس کام کی کہ جس کام سے اللہ راضی ہے. اور اللہ رب العالمین احکم الحاکمین سے سب سے پہلے جو توفیق مانگنی ہے وہ ہدایت کی. اور پھر بندہ دعا کرتا ہے الہی تو مجھے سیدھی راہ دکھا،
वो सीधी राह के जो जिस पर चलकर तेरे बंदू को इनाम से नवाजा गया, और उस रास्ते से बचा लेना कि जिस रास्ते पर चलने वाले लोग तेरे गजब के मुस्तहिक हुए या के गुमराह हो गए। और मैंने बताया था यहाँ यहूद और नसारा मुराद हैं, मग़दूब अलैहिम से और वलद्दालीन से, और उम्मत के हर फर्द को होशियार किया जा रहा है कि उनके नक्श कदम पर न चलना, उनकी पैरवी न करना। उनकी जो आज बहुत ही खूबसूरत किस्म के हर गुनाह को बहुत मुज़य्यन करके जो पेश कर रहे हैं, लिबासों को मुज़य्यन करके पेश कर रहे हैं, उनकी इक्तिदा, उनकी इत्तेबा और इसी तरह से उनकी नकाली हरगिज़ ना करें, हरगिज़ ना करें, खुसूसन उन कामों के अंदर के जो हमारी शरीयत के मुखालिफ, शरीयत के मुखालिफ हूँ। मैंने अमली गोशों में ये बताया था कि हम सूरह फातिहा में जो अमली गोशे हमारे लिए बहुत अहम हैं, सबसे पहले ये कि हम अपनी दुआओं की शुरुआत सूरह फातिहा से करें। फिर मैंने ये भी बताया था कि हम ये कोशिश करें कि किसी भी तफसीर से ज़रूर सूरह फातिहा के फ़ज़ाइल को पढ़ लें, ये इससे शिफा मिलती है और बहुत सारी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसके अंदर ख़जाने रखे हैं हम सब के लिए और खैर रखी है। फिर मैंने ये भी बताया था कि हमेशा नेकों की सोहबत करने का इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा है और तलकीन की है, मैं और आप हमेशा खुद भी सीधे रास्ते पर चलें, अच्छों की सोहबत में रहें और बुरों की सोहबत से बहुत दूर रहें, अपने आप को भी, अपने बीवी बच्चों को भी और जो भी हमारे लवाहिकीन दोस्त अहबाब हैं उनको भी ये तलकीन करें। उसके बाद सूरह बकरा की मैंने आयत तिलावत की आपके सामने, मैंने ये मुनासिब समझा कि इख्तिसार के साथ मैं पहली सूरत को जोड़कर अब मैं आगे सूरह बकरा के तसलसल को जारी करूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अलिफ लाम मीम, ज़ालिकल किताबु ला रैब फी हुदल लिल मुत्तकीन। बिस्मिल्लाह के बारे में इससे पहले मैं बयान कर चुका हूँ और दोबारा यादे के तौर पे कह देना चाहता हूँ कि हर काम, मुस्तहब काम से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से तवातुर से साबित है, और बिस्मिल्लाह कहने से इंसान की ज़िंदगी में बरकतें, रहमतें और रब्बुल जलाल अहकमुल हाकिमीन की मदद शामिल हाल हो जाती है और हम में से हर एक इस नियामत का मोहताज है। फिर अलिफ लाम मीम ये हुरूफ़ मुक़त्तआत में से हैं। हुरूफ़ मुक़त्तआत का ये माना होता है कि इनको एक एक हरफ करके पढ़ा जाता है। रही बात इसके माना और तफसीर की, तर्जमे की, तो राजे कौल के मुताबिक अल्लाह रब्बुल आलमीन के बग़ैर कोई भी नहीं जानता इसका क्या माना है और क्या मुराद है, लिहाजा इस बारे में मज़ीद फ़िक्र करना और किसी किस्म का तकल्लुफ़ करना मैं नहीं समझता कि दुरुस्त है, जबकि सलफ़ से और सहाबा से, प्यारे नबी अलैहिस्सलाम से कोई चीज़ से साबित ना हो, लिहाजा तकल्लुफ़ ना किया जाए तो बेहतर है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि नबी अलैहिस्सलाम ने इनको एक एक हर्फ पढ़ के बताया है कि अलिफ अलग है, लाम अलग है और मीम अलग है, और तीनों हरूफ के मुताल्लिक ये प्यारे नबी अलैहिस्सलाम से साबित है। फरमाया कि इन तीन हरूफ पढ़ने की अलग अलग नेकियाँ मिलती हैं और वो 30 नेकियाँ हो जाती हैं, क्योंकि कुरान के एक हर्फ पर 10 नेकियाँ मिलती हैं। यहाँ मैं और आप समझ लें, और हमारे लिए बहुत बड़ा दर्स है और सबक है कि हम चाहते हैं नेकियाँ कैसे हों। अगर एक इंसान नेकियों में ज़्यादती करना चाहता है, उसको चाहिए कि वो कुरान पढ़े। कुरान के एक हर्फ पर 10 नेकियाँ मिलती हैं। हम अपने आप को कुरान को पढ़ने वाला, समझने वाला और अमल करने वाला बना लें, इसकी आदत बनाएं, अपने ऊपर वाजिब ठहराएं। रब्बुल जलाल अहकमुल हाकिमीन ने इसको हमारे लिए नाजिल किया है और फिर फौरी फरमा दिया ज़ालिकल किताबु ला रैब फी, ये वो किताब है कि जिसमें कोई शक नहीं। अब शक कोई नहीं है, इसकी तहदीद नहीं की गई। समझने वाले को समझ लेना चाहिए, एक नकी और तकी और ऐसे दिल वाला शख्स के जिसका दिल अल्लाह रब्बुल आलमीन पर ईमान लाने वाला है और साफ दिल इंसान है, इसमें कोई शक नहीं, तो फिर किसी किस्म का, यानी इसके ना हुक्म में शक है, ना इसके किसस में शक है, ना इसके अम्थाल में शक है, ना इसके अवामिर में कोई शक होना चाहिए, ना इसके नवाही में कोई शक होना चाहिए, ना इसके अखबार में कोई शक होना चाहिए, ना इसने जो बशारतें दी उसमें शक होना चाहिए, और ना उनमें शक होना चाहिए जिससे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने डराया और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डराया है। किसी चीज़ के बारे में शक नहीं होना चाहिए। इसीलिए मुहद्दिसीन मुफस्सिरीन ये बात कहते हैं कि वो सूरत है जिसमें 1000
1000 के लगभग अखबार हैं और 1000 के लगभग ऐसे हुक्म आए हैं जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको ना करने का कहा है, जिसको हम मनहियात कहते हैं, और 1000 अहकाम पोशीदा हैं इसके अंदर। अहकाम हैं मेरे भाइयों, शायद ये आप जुमले सुन के अपने अंदर ज़रूर ये शऊर लाएंगे कि कभी हमने भी सोचा कि 1000 अखबार उनमें से 10 हमें मालूम हो जाएं। 1000 मनहियात हैं जिनसे रोका गया है कि ये काम नहीं करना, ये नहीं करना, ये नहीं करना, इससे अल्लाह नाराज़ होता है। हमने उसमें से 10, 20, 50, 100 जानने की कोशिश की है। इसके अंदर 1000 अहकाम आए हैं, ये करो, ये करो, ये करो, इससे अल्लाह रब्बुल आलमीन राज़ी होंगे। कि हमने कभी भी कोशिश की कि हम गिन के रखें कि सूरह बकरा के अंदर ये हुक्म आया है, वो मेरे लिए है, आपके लिए है, वो जिंदू के लिए, ये किताब जिंदू के लिए और जिंदगी जिंदू की जिंदगी संवारने के लिए है, और हमने उसको पसे पुश डाल दिया बहुत अफसोस के साथ। हम मुझे भी गौर करना चाहिए और आपको भी गौर करना चाहिए। फिर रब्बुल जलाल अहकमुल हाकिमी ने फरमाया, हुदल लिल मुत्तकीन, इस किताब में कुछ भी शक नहीं है। बल्कि बाद मुफस्सिरीन ने कहा कि यहाँ पे ये बताया जा रहा है, ये जुमला अखबार नहीं है, बल्कि ये जुमला इस तरह ला तरतबू फी, इसमें बिल्कुल शक ना करो, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह सजदा में इस तरह फरमाया, तंजीलुल किताबी ला रैब फीह मिन रब्बिल आलमीन, ये किताब अल्लाह की तरफ से मुनज़्ज़ल की गई है, इसके अहकाम, इसके अंदर जो क़िसस, इसके अंदर तमाम की तमाम जो बातें वो आयात पर दलालत करती हूँ, अल्लाह की वो रसूलों के अखबार पर दलालत करती हूँ, वो ज़िंदगी के ज़ब्ता हयात पर दलालत करती हूँ, इन सब से ये समझ लेना चाहिए, वो उखरवी मामलात से ताल्लुक़ रखती हूँ या वो दुनियावी मामलात से ताल्लुक़ रखती हूँ, किसी भी किस्म की उन बातों में शक हरगिज़ करना जायज़ और दुरुस्त नहीं है। अल्लाह ने फरमाया इसमें कोई शक नहीं, और तंजील में रब्बिल आलमीन, जो जहानों का रब है उसकी तरफ से मुनज़्ज़ल करदा है, मन घड़त नहीं है, किसी का अपना ज़ाती कलाम नहीं है, कोई कमी पेशी नहीं है, बल्कि रब्बुल जलाल ने इसके हर्फ हर्फ की, आयत आयत की, सूरत सूरत की, हुक्म हुक्म की हिफाजत की जिम्मेदारी लेते हुए इस तरह फरमाया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून, ये वो कुरान है कि जिसकी हिफाजत की अल्लाह ने जिम्मेदारी ली और दुनिया को चैलेंज किया, अदीबों को, शुआरा को और बड़े बड़े लोगों को, कि एक सूरत लाएँ, एक आयत लाएँ, इसके मिसल इस जैसी किताब लाएँ, नहीं ला पाए और क़यामत तक नहीं ला पाएंगे। लयतु नबी मिदली वलव कान बअदुहुम लिबअदिन ज़हीरा। सामईन, इसके बाद रब्बुल जलाल ने फरमाया हुदल लिल मुत्तकीन, असल में तो किताब तो सबके लिए है, पूरी दुनिया के लिए, पूरी इंसानियत के लिए है, ये किताब किसी के साथ ख़ास नहीं है। कभी यहाँ पर मैं बात वाजह कर देना चाहता हूँ, कुछ लोग नादानी में ये जुमला कह देते हैं कि इसके अंदर बहुत सारे उलूम हैं, सिर्फ उलमाई समझ सकते हैं, अवाम नहीं समझ सकती, और ऐसे अकीदे लोगों के सामने दिए जाते हैं। ऐसा हरगिज़ नहीं। इस किताब का मौजज़ा ये है कि जिसने भी इसके अंदर मेहनत की, कोशिश की और समझना चाहा, अफला यतदब्बरून कुरान अम अला कुलूबिन अक्फालुहा, जिसने भी समझना चाहा, वलकद यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्र फहल मिन मुद्दकिर, कोई गौर करे तो सही, गौर करने वाले के लिए रब्बुल जलाल ने फरमाया हमने आसान किया है। जिस इल्म को रब आसान कर दे तो मैं और आप कौन होते हैं ये बात कहने वाले कि बहुत मुश्किल है। मुश्किल नहीं है, पढ़ने वाले के लिए आसान है, और पढ़ने वाले के लिए ये ज़ाब्ता दिया गया है, वो उस तरह पढ़े जिस तरह नबी अलैहिस्सलाम ने पढ़ने का कहा, उस तरह समझे जिस तरह प्यारे नबी ने समझा, जिस तरह सहाबा ने समझा, जिस तरह ताबईन ने समझा, अपनी समझ के इसके अंदर दखल ना दे। जहां पर दीन मुकम्मल हुआ, जिस तरह उन्होंने नुसूस को समझ लिया था वैसा समझ ले। बस इस ज़ाब्ते को जहन में रखते हुए खूब मेहनत कीजिए, हर एक बाजी ले जाए और इसके इसका सवाब हासिल करे, और जिंदगी को भी इसके मुताबिक गुजार कर दुनिया और आखिरत दोनों की कामयाबियां हासिल करने में बिल्कुल पीछे ना हटे। और कोई ऐसा नहीं कह सकता कि भाई कोई इसको समझ नहीं सकता, अल्लाह ताला ने सबके लिए नाजिल किया और सब समझ सकते हैं। लेकिन यहाँ ये बात समझनी है, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाया हुदल लिल मुत्तकीन, जबकि ये सबके लिए नाजिल हुई है, लेकिन मुत्तकीन के साथ हिदायत को खास क्यों किया जा रहा है? क्योंकि उनके दिल अल्लाह रब्बुल आलमीन की आयात बय्यिनात के लिए खुले हुए होते हैं। वो उन आयात बय्यिनात को, अल्लाह रब्बुल आलमीन की निशानियों को, सूरतों को, आयतों को शरह सदरी के साथ लेते हैं। समीना व अताना का जज्बा होता है उनके अंदर, वो कुरान की आयात को सुनकर अपने ईमान को ताज़ा कर लेते हैं, उनके अंदर
किसी किस्म का इसके नुजूल में शक नहीं होता। जो हुक्म कड़वे से कड़वा क्यों ना आ जाए और मुश्किल से मुश्किल क्यों ना आ जाए, उसके अंदर वो खैर समझते हैं, उसके अंदर नजात समझते हैं और वो ये जान, उनका ये ईमान बन जाता है मेरे अल्लाह की तरफ से नाजिल किया, जरूर इसमें खैर है। जिससे मना किया गया है उससे रुक के रहना है और जो करने का कहा गया है वो मुझे करके रहना है क्योंकि मेरे रब का हुक्म है। ये दिल, ये कैफियत, ये ईमान, ये यकीन जिस शख्स के अंदर होगा उसी को मुत्तकी कहा जाता है और उसी के लिए ये हिदायत है, उसी को ये सीधे रास्ते पर लाती है और उसी को ये नफा बख्श होती है, उसी के लिए नफा बख्श होती है। वो शख्स जो इसके अंदर शुकूक व शुभात, जो इसके अंदर ऐब टटोले, शुकूक व शुभात पैदा करे और इसके अंदर चेमे गोइयां करे, ऐसी ऐसी बातों को लाकर कहे कि भाई ये कैसे हो सकता है और वो कैसे हो सकता है और ये कहा कुरान ने तो ये हमारे मिजाज के खिलाफ है, ये हुक्म तो बहुत मुश्किल है, ऐसी कैफियत रखने वाला दिल इससे हिदायत नहीं पा सकता और उसको हिदायत नहीं मिल सकती मेरे भाई। ये मुख्तसर सी बात आप अपने जहन में रख लें। हुदल लिलमुत्तकीन, जब तक हमने अपने आप को इस नहज पर नहीं चला लिया और ये कैफियत पैदा ना कर ली कि इस किताब में कोई शक नहीं, बिल्कुल ये मेरी हिदायत के लिए है और दुनिया आखिरत की तमाम भलाइयां इसी में हैं जो अल्लाह ने मुझे इसमें बता दी हैं, तो अगर ऐसी कैफियत है तो ज़रूर बज़रूर उसके लिए हिदायत है, उसके लिए ये नजात का जरिया है, उसकी दुनिया और आखिरत सवार देने वाली किताब है। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुत्तकीन की मज़ीद तफसीर कर दी, मुत्तकीन कौन लोग होते हैं। अगर मुझे और आपको भी मुत्तकी बनना है और अपनी कैफियत को अंदर से जाँचना है कि मेरा ईमान इस वक्त किस जगह खड़ा है और मैं किस जगह खड़ा हूँ, क्या मैं मुत्तकी हूँ या नहीं हूँ, मैंने पहले भी बताया और मैं आज कहूँ दोबारा, मेरे सामीन और मुशाहिदीन, अल्लाह मुझे आपको अपना मुहासबा करने की तौफीक अता फरमाए और दिखावे से अल्लाह ताला बचा ले। हमारे पास सबसे पहली चीज़ जो होनी चाहिए मोमिन का हथियार, वो उसका मुहासबा है, वो खुद देखे वो खुद कहाँ खड़ा है, खुद कहाँ खड़ा है। इस्लाम ने हमें सबसे पहले इस चीज़ का अहतमाम सिखाया है और या युहल्लदीन आमनु लिमा तकूलूना मा ला तफअलून कबूर मक्तन इंदल्लाह अन तकूलू मा ला तफअलून। ऐ लोगो, ऐसी बात, ऐ मोमिनो, कभी भी वो काम मत कहने करने का कहो किसी को जब तक कि खुद उस पर ना कर लो, और ऐसा अमल जो खुद नहीं करते और दूसरों को कहते हो ये तो अल्लाह के पास बड़ी ऐब वाली चीज़ है, ऐब वाली चीज़ है। आज कहने वाले बहुत हो गए हैं, अमल करने वाला कोई नहीं, और बड़े अफसोस के साथ ये एक बहुत बड़ा नुकसान है उम्मत का और हम सब का। मुत्तकीन की शरह, मुत्तकीन की तफसीर, मुत्तकीन की खिसाल, मुत्तकीन का की कैफियत क्या होती हैं, खुद रब्बुल जलाल फरमाया अल्लज़ीन युमिनून बिल गैब। मोमिन मुत्तकी वो होता है गैबियात पर ईमान लाता है, उस पर बीमारी आती है वो कहता है ये मेरे अल्लाह की तरफ से, उसको शिफा मिलती है कहता है मेरे अल्लाह की तरफ से, उसको किसी जन्नत का कहा गया है तो गैब के उमूर में से है वो उस पर यकीन लाता है, जहन्नुम का बताया गया है उस गैब के उमूर में से है उस पर वो ईमान लाता है, उससे बचने की दुआएं करता है, वैसे अमाल से बचता है गैब के उमूर में से। रब्बुल जलाल को किसी ने नहीं देखा लेकिन प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया गैब के उमूर में से, लेकिन वो अल्लाह की वहदानियत पर ईमान लाता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्मों पर ईमान लाता है। मेरे भाइयों, युमिनून बिल गैब, ये पहली सिफत है और रब्बुल जलाल को ऐसे लोग बहुत पसंद हैं, बहुत प्यारे हैं जो गैब पर ईमान लाते हैं। मैंने सूरह आल इमरान की आखिरी आयत में एक आयत पर गुफ्तगू की थी और मैं दोबारा इशारा कर दूं कि मोमिन जब ये बात कहते हैं रब्बना इन्ना समिअना मुनादी युनादी लिल ईमान अन आमिनू बिरब्बिकुम फआमन्ना, ये अल्लाह ताला को बहुत पसंद है कि बंदा फौरी ईमान ले आए अल्लाह पर और अल्लाह की आयात पर, अल्लाह के हुक्मों पर जो रसूल लेकर आए। वो युकीमुनस्सला, नमाज को कायम करते हैं। यहाँ मैं आपको बताऊँ, नमाज को पढ़ना और कायम करना, जो हम तर्जमा करते हैं ना, इस तर्जमे में ये बात बड़ी अहम है कि नमाज पढ़ना और नमाज कायम करना, कायम करने का मतलब ये होता है कि फिर नमाज में ना उसके अंदर सुस्ती है, ना उसके अंदर एक पढ़ी और एक छोड़ दी ऐसा भी नहीं है, और आधी पढ़ी और आधी छोड़ दी, इन तमाम चीज़ों से पाक होने का नाम है नमाज कायम करना। नमाज कायम करना मेरे भाइयों, ये मोमिनों की सिफत है। वह मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, और जो अल्लाह ने दिया है वो उसमें से खर्च करते हैं, खूब खर्च करते हैं, ये मोमिन है। गोया मुत्तकीन
ये लोग होते हैं, और जो ऐसा नहीं करते वो मुत्तकीन नहीं। बात सवाल पूरा वाजे है आपके सामने। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया वो लोग वल्लज़ीन यूमिनून बिमा उन्ज़िला इलैक वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक वबिलआख़िरति हुम यूक़िनून। और मोमिन मुत्तकीन वो लोग हैं जो ईमान लाते हैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो आप पर हमने नाजिल किया कुरान, और जो इनसे पहले लोगों पर नाजिल किया यानी कि तौरात इंजील ज़बूर, और आखिरत के दिन पर मुकम्मल यकीन है, और मुकम्मल यकीन रखते हुए बुराइयों से बच रहे हैं, भलाइयों पर अमल कर रहे हैं। फिर रब्बुल जलाल ने बशारत देते हुए इन मुत्तकीन को ये हुक्म फरमाया उलाइका अला हुदम रब्बिहिम, ऐसे ही लोग हैं जिनको अल्लाह की तरफ से हिदायत दी गई है, वो उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, और इन्हीं लोगों के मुकद्दर में नसीब में कामयाबी आई है, क्योंकि गैब पर ईमान लाते थे, नमाजें पढ़ते थे, खर्च करते थे, और पिछले रसूलों और किताबों पर भी ईमान लाते, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पर भी ईमान लाते, और ये आप अलैहिस्सलाम को खातम नबी मानते थे, इस वजह से अल्लाह ने इनको हिदायत पर रखा हुआ है, और यही लोग कामयाब हैं। अमली गोशों में इख्तितामी एक मिनट के अंदर मैं आपको ये कह दूँ कि मुझे और आपको चाहिए कि हम इस किताब पर बड़े शर्रे सदरी के साथ तमाम हुक्मों पर ईमान लें, जिनसे बचने का कहा है बचें, जिनसे करने का कहा है करें, और उसमें अपने हवन नफ्स को दाखिल ना करें। फिर दूसरी हम मुत्तकीन बनने की कोशिश करें, नमाज कायम करने वाले बन जाएं, खर्च करने वाले बन जाएं, गैब पर हम ईमान लाने वाले बन जाएं, और अपने आप को आखिरत पर मुकम्मल यकीन करने वाले बन जाएं कि ज़रूर हमें अल्लाह ताला हमारी इन मुजाहिदा जो भी हमारी ये मेहनतें हैं इन मेहनतों का ज़रूर अच्छा सिला देगा। अक़ूलु मा तस्मऊन व सल्लल्लाहु अला नबिल करीम आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।